الله الرحمن الرحيم اجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترم حضرات پچھلی قسط کے اندر ہم لوگ یہاں تک سنے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ سے مکہ تقریباً 75 لوگ گئے ملنے کے لیے، جس میں 73 مرد تھے اور 2 عورتیں تھیں۔ یہ لوگ ایک گھاٹی میں عقبہ وہاں ملے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کیے، عہد و پیمان کیے کہ آپ ہمارے پاس آئیے، ہمارے مسلمان بھائیوں کو بھی ہمارے پاس بھیجئے مدینہ، ہم آپ کو اور اپنے مسلمان بھائیوں کو مکہ کے اندر یوں ہی ظلم و ستم سہتے ہوئے نہیں دیکھ سکتے، اسی لیے آپ جو ہے خود بھی مدینہ آنے کی تیاری کیجئے اور ہمارے بھائیوں کو بھی مدینہ بھیجئے۔ ہم جس طریقے سے اپنے بچوں کی، اپنے اہل و عیال کی حفاظت کرتے ہیں، ایسے ہی ہمیشہ آپ لوگوں کی حفاظت کریں گے۔ بہرحال اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دے دیا کہ اب یہاں سے چپکے چپکے نکلو، مدینہ کے لیے روانہ ہو جاؤ۔ اچھا، ہجرت کی جب بات آئی ہے، کیونکہ مکہ چھوڑ کر کے مدینہ جانا اسی کو ہجرت کہتے ہیں، تو ہجرت کے بارے میں تھوڑا ہم جان لیں تو زیادہ بہتر ہے، اس کے بعد بات کو آگے بڑھیں۔ ہجرت کے معنی ہوتے ہیں چھوڑنا۔ یہ لفظ اصل میں اس وقت زیادہ مشہور ہوا جب مسلمان مکہ سے مدینہ گئے، تو بہت زیادہ یہ لفظ پاپولر ہوا، مشہور ہوا، ورنہ پہلے بھی یہ لفظ موجود تھا لیکن اتنا عام نہیں تھا، جب یہ ہوا تو مشہور ہو گیا ہے لفظ زیادہ۔ ہجرت کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ہجرت کا مقصد ہوتا ہے ظالموں کے ظلم سے بچنا، آزادی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر آزادی کے ساتھ کرنا، ان تمام باتوں کے لیے ہجرت ہوتی ہے، اپنے ایمان کو بچانے کے لیے، اپنی عزت کو بچانے کے لیے، اپنے مال کو بچانے کے لیے، اور آزادی کے ساتھ دین اسلام پر عمل کرنے کے لیے ہجرت ہوتی ہے۔ اور اسی مقصد کے تحت جو ہے مسلمان مکہ چھوڑ کر کے مدینہ پہنچے تھے، یہی مقصد تھا، ورنہ مقصد ایسا نہیں تھا کہ جا کر کے ان کو مارنا ہے، کاٹنا ہے، تو یہ کرنا ہے، اس کے واسطے ہجرت۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ جب کوئی ہمارے اوپر اٹیک کرے گا تو ظاہر سی بات ہے دفاع میں ہم جواب تو دیں گے ہی دیں گے۔ تو یہ جو ساری جنگیں پیش آئیں، ساری چیزیں پیش آئیں، ظاہر سی بات ہے اسی ذمے میں تھیں، اپنی حفاظت کے لیے، اپنی مضبوطی کے لیے۔ قرآن اور حدیث کے اندر ہجرت کا حکم کیا ہے؟ ہجرت جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوئی، دار الکفر سے دار السلام کی طرف، یا یوں کہہ لیجئے دار الایمان کی طرف۔ دار الکفر کا مطلب مکہ، دار الایمان دار السلام کا مطلب مدینہ۔ کفر سے جو ہے نکل کر کے ایمان والی جگہ پر، سلامتی والی جگہ پر مسلمان جو ہے پہنچے۔ جب مکہ فتح ہو گیا، میں تھوڑی اور دور کی بات بیان کر رہا ہوں، سمجھنے کی کوشش کیجیے، ابھی تو ہجرت کی یہ بات ہے، لیکن بعد میں چل کر کے جب مکہ فتح ہو گیا تو پھر جو ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اب ہجرت نہیں ہے، مطلب اب مکہ والے نکل کر ایسا بولیں کہ اب میں ایمان کے خاطر مدینہ آنا چاہ رہا ہوں، کیونکہ اب ایمان وہاں پر بھی محفوظ ہے، اب وہ بھی دار الامن ہو گیا، دار الکفر تھا مگر اب دار الامن وہ بھی ہو گیا۔ ہاں کوئی بھی دار الکفر سے دار الامن کی طرف، دار السلام کی طرف ہجرت کرنا یہ قیامت تک برقرار ہے،
वो मक्का से मदीना हिजरत करना फतेह मक्का के बाद वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकाब ख़त्म हो गया, लेकिन क़यामत तक दुनिया के अंदर जब तक आदमी एक कुफ्र वाले मकाम पर है या ऐसी जगह पर है जहाँ पर अमन नहीं है, जहाँ पर ईमान ख़तरे में है, जहाँ पर इज़्ज़त व आबरू ख़तरे में है और आदमी अपना दिफा नहीं कर सकता है, तो क़यामत तक ये हुक्म बरकरार है कि उस जगह को छोड़कर ऐसी जगह चले जाना जहाँ पर उसका ईमान, उसकी जान, उसकी इज्जत आबरू महफूज हो, वहाँ चले जा सकता है। ये हुक्म क़यामत तक के लिए। इस सिलसिले में कुरान मजीद की आयत भी मिलती है सूरह निसा के अंदर, आयत नंबर 97 से लेकर 98 तक पढ़ेंगे। ये आयत मैं अभी आप लोगों को इसलिए समझा रहा हूँ ताकि ये एक हिजरत के ताल्लुक से एक खाका, एक बात आप लोगों के जहन में आ जाए। कुरान में अल्लाह ने कहा, इन्नल लज़ीना तवफ्फाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अनफुसिहिम क़ालू फ़ीमा कुंतुम क़ालू कुन्ना मुस्तज़अफ़ीना फ़िल अर्दी क़ालू अलम तकुन अर्दुल्लाहि वासिअतन फ़तुहाजिरू फ़ीहा फ़ौलाइका मअवाहुम जहन्नम वसाअत मसीरा। बेशक फरिश्ते जिन लोगों को इस हालत में जान कब्ज़ करते हैं, इस हालत में जान कब्ज़ करते हैं कि वो जानबूझकर काफिरों में रहकर अपनी जानों पर जुल्म करते रहे, जानबूझकर, यानी उनके पास चांस था कि वो दूसरी जगह जा सकें, उनके पास आसानी थी कि अपनी ईमान बचा सकें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीन पर आसानी से अमल कर सकें दूसरी जगह पर जाकर, ये सारे उनके पास वसाइल मौजूद थे, सारी आसानियाँ मौजूद थी, लेकिन फिर भी काफिरों के बीच में रह करके जानबूझ करके जुल्म सहते रहे। और ऐसी सिचुएशन में जब फरिश्ते आकर उनकी रूह निकालते हैं तो पूछते हैं तुम किस हाल में थे, तो वो कहते हैं हम ज़मीन में कमज़ोर थे इसीलिए अमल नहीं कर पा रहे थे, इसीलिए हम ना नमाज़ पढ़ रहे थे, इसीलिए हम ना रोज़ा रख रहे थे क्योंकि हमें ये लोग नमाज रोज़ा रखने दे नहीं रहे थे, इसलिए हम कमज़ोर थे, हम कुछ नहीं कर पा रहे थे। तब फरिश्ते कहते हैं क्या अल्लाह की ज़मीन वसी नहीं थी, क्या अल्लाह की ज़मीन कुशादा नहीं थी, तुम दूसरी जगह जा सकते थे ना, वहाँ तुम अमल कर सकते थे आज़ादी के साथ, तो तुम वहाँ हिजरत क्यों नहीं कर जाते, क्यों नहीं गए वहाँ पर। चुनाचे यही लोग जिनका ठिकाना जहन्नम है और बहुत बुरा ठिकाना है, अल्लाह ने इनके बारे में यह फैसला किया कि क्यों नहीं, जब तुम्हारे पास वसाइल मौजूद थे, सारी सहूलतें थीं, तो तुम छोड़ करके क्यों नहीं गए अपने ईमान को बचाने के लिए, ऐसे लोगों के लिए बुरा ठिकाना है जहन्नम। फिर उसके बाद आगे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इल्लल मुस्तज़अफीन मिर रिजाली वन निसाई वल विल्दानी ला यस्ततीउन हीलतन वला यहतदून सबीला फऊलाइका असल्लाहु अन यअफू अनहुम वकान अल्लाहु अफूवन गफूरा। मगर वो मर्द, अभी बयान किया ना कि जिन लोगों ने जानबूझकर ऐसा किया, उसके बाद अल्लाह ने कहा मगर वो मर्द, वो औरतें, वो बच्चे जो वाकई में बेबस हों, यानी वो छोड़कर जा नहीं सकते, कोशिश करें तब भी नहीं जा सकते, कहाँ जाएं ऐसा भी उनको नहीं पता कि भाई ये अमन वाली जगह है, हम वहां जा सकते हैं, हमारे लिए सब कुछ ठीक ठाक है, जैसे वहां था कि मदीना के लोग खुद आए चलिए हमारे पास, ऐसा रास्ता भी नहीं है, आसानी भी नहीं है, वो वाकई में बेबस हो और वो उस जगह से निकलने का कोई वसीला, कोई रास्ता नहीं पाते, उन लोगों के बारे में उम्मीद है कि अल्लाह उन्हें माफ कर देगा और अल्लाह बहुत माफ करने वाला, निहायत बख्शने वाला है। इसी तरीके से हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने हिजरत के सिलसिले में तीन किस्म बयान की है, वो तीन किस्म बयान करके मैं फिर अपनी टॉपिक पर आता हूँ। ये तीन किस्म जान लीजिए, मालूमात के लिए बहुत अहम चीज़ है हिजरत के सिलसिले में। हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया, नंबर एक, वहाँ के मुसलमान हिजरत करने पर कुदरत रखते हों, कोई ऐसी जगह है जहाँ के मुसलमान हिजरत करने पर कुदरत रखते हों और दारुल कुफ्र में इस्लामी शायर के इजहार और ऐलान और अदाए फ़राइज़ो वाजिबात से कासिर हों, यानी कि वो कुदरत रखते हैं हिजरत करने की, दारुल कुफ्र में हैं, कुफ्र वाली जगह पर हैं और फ़राइज़ो वाजिबात, इस्लाम के अरकान, इस्लाम के आमाल, उन पर अमल करने से वो कासिर हैं, नहीं कर सकते वहां पे, तो इस हालत में हिजरत फर्ज है उनके ऊपर, क्योंकि कुदरत भी है और हिजरत करने की वजह भी मौजूद है, तो इस हालत में हिजरत जो है फर्ज है उनके ऊपर। अच्छा, दूसरी किस्म,
एक जगह ऐसी है, हिजरत करने पर कुदरत रखते हैं, हिजरत करने पर ताकत है, कुदरत है। शायर इस्लाम जो हैं, इस्लामी जो तालीमात हैं, इस्लाम की बातें हैं, उन पर भी वो अमल कर सकते हैं, उस पर भी कादिर हैं और कर भी रहे हैं, कर भी रहे हैं। तो इस हालत में हिजरत फर्ज नहीं है, अलबत्ता हिजरत मुस्तहब है, यानी अगर कर लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है, ताकि उस जगह पहुंच जाएं जहां दूसरे मुसलमान हैं, उनकी ताकत का बाइस बने, एक जगह हो जाएंगे तो ताकत में इजाफा हो जाएगा। मुस्तहब है, फ़र्ज़ नहीं है, क्योंकि यहां पर अमल कर ले रहे हैं ना, तो इसीलिए जो है हिजरत अब इनके ऊपर फ़र्ज़ नहीं। अच्छा, ऐसा तीसरी किस्म, ऐसे लोग हैं जो मजबूर हैं, माजूर मुसलमान, जो किसी वजह से हिजरत करने से आजिज़ हैं, बीमार हैं, कैद हैं, या कोई और मजबूरी दरपेश है, तो इसके लिए दारुल कुफ्र में वो रह रहे हैं, मजबूरी की हालत में रह रहे हैं, तो रहना उनके लिए जायज़ है, क्योंकि वो मजबूर हैं, ताकत नहीं रखते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने की। ताहम जिक्र किया इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने कि अगर इस किस्म के मुसलमान भी हिम्मत बांध करके, मुश्किलात का सामना करके, तकलीफ़ों को झेल करके अगर हिजरत करें तो बहुत ज़्यादा अजर अजीम के मुस्तहिक होंगे। हिजरत की बात मुकम्मल हो गई, इसीलिए हम आगे बढ़ते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयात अकबा कुबरा, बड़ी बयात, देखो मैं ये लफ्ज़ जो इस्तेमाल कर रहा हूँ अकबा, आप लोग समझ रहे होंगे, क्योंकि ये पिछले अल्फाज हैं जो गुजर चुके हैं। मदीना के लोग पहली दफ़ा आए थे, कितने लोग थे पहली दफ़ा जब मिले थे? छः लोग थे, है ना, छः लोग थे। उसके बाद दूसरी दफ़ा आए जब, तो नहीं, 12 लोग थे, जिसमें से 5 पुराने वाले थे और 7 नए थे। इसको पहली बयात कहते हैं, जो छुप करके जो है मिना की घाटी के करीब हुई थी, अकबा घाटी को कहते हैं, पहाड़ों के बीच का रास्ता। और दूसरी दफ़ा जिसको बयात कुबरा कहते हैं, ये दूसरी बयात जो हुई थी इसमें 75 लोग थे, 73 मर्द और 2 औरतें थीं, और इसी में ख़ास तौर से इस टॉपिक पर बात हुई थी कि आप जो है मदीना आइए। ये सारी बातें गुजर चुकी हैं। तो इन सब वाक़यात के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को इजाज़त दे दी कि तुम लोग यहाँ से अब जाओ। लेकिन उससे पहले एक बात मैं बयान कर दूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सब होने से पहले भी, ये बयात वगैरह ये सब होने से पहले, ख्वाब में देखा करते थे कि जो है मुझे हिजरत करने के लिए कहा जा रहा है, यानी मुझे बताया जा रहा है कि आपको हिजरत करना पड़ेगा, यहाँ ये मक्का छोड़ करके आपको दूसरी जगह जाना पड़ेगा। लेकिन बुरका एकदम क्लियर जो है नहीं बताया जा रहा था किस जगह, बस इशारा किया जा रहा था, एकदम क्लियर नहीं बताया जा रहा था किस जगह, नाम नहीं लिया जा रहा था। हदीस के अंदर से, बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक मरतबा मुसलमानों से कि मुझे तुम्हारा दार हिजरत दिखाया गया है, हिजरत करने की जगह मुझे ख्वाब में दिखाई गई है। वो एक शोर ज़दा ज़मीन है, शोर ज़दा पथरीली ज़मीन है, खजूरों वाली ज़मीन है, जो दो सियाह पथरीली ज़मीनों के दरमियान वाक़ है। मदीना इसी जगह पर थी, अब तो बहुत कुशादा हो गया है ना, बहुत कुशादा हो गया है। अब जो उहुद का मैदान था, जो है ना दूर तकरीबन मस्जिद नबी से 5 किलोमीटर दूर, अब तो वो सब मदीना के अंदर ही आ गया है, सब नज़दीकी हो गया है। तो पहले दो पहाड़ों के बीच एक जगह है और खजूर के बाग बहुत ज़्यादा, मदीना के अंदर खजूर के बाग बहुत ज़्यादा, तो वो ज़मीन है जो मुझे ख्वाब में दिखाई गई है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस के अंदर कहा, ये भी सही बुखारी की हदीस है, कि मैं समझता था कि यमामा या हिजर का कोई इलाका होगा वो, लेकिन जो मुझे ख्वाब में दिखाया गया वो तो मदीना की सरजमीन है, यसरिब की सरजमीन है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम को जो है मदीना हिजरत करने का हुक्म दिया, हालात भी बन गए और ख्वाब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा। और नबी का ख्वाब जो होता है वही होता है, हम जैसा नॉर्मल नहीं होता है कि हम लोग हाथी दौड़ाते रहते हैं, सुबह कुछ भी नहीं होता, जेब में पैसे भर जाते, सुबह कुछ भी नहीं होता, वो ऐसा होता रहता है ख्वाब में। तो नॉर्मल लोगों के ख्वाब में, नबी के ख्वाब में बड़ा फ़र्क होता है। नबी का ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से मैसेज, अल्लाह ताला की तरफ से पैगाम, वही के अकसाम में से एक किस्म है नबी का ख्वाब, है ना, ये चीज़ जान लीजिए। अच्छा, यहाँ पर चलते चलते एक बात और मैं जिक्र कर दूँ कि जो पिछली किताबें थी ना, तौरात वगैरह, ज़बूर वगैरह, इंजील, इनमें भी ये बताया गया था कि आखिरी नबी जो आएंगे वो असल अपनी पैदाइश वाली मकाम को छोड़ करके दूसरी जगह हिजरत करेंगे, और वो ज़मीन कैसी होगी वो भी बताया गया था। जो आखिरी नबी आएंगे
वो अपनी असल जगह इसको छोड़ करके हिजरत उनको करना पड़ेगा और ऐसी जमीन में उनको हिजरत करना पड़ेगा, ये पुरानी किताबों के अंदर भी मौजूद। मुसनद अहमद की एक रिवायत मिलती है, सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला उनका बड़ा मशहूर वाक्य है ना, मुख्तसरन जिक्र कर दूं, मैं कई मरतबा जिक्र कर चुका हूं, आज बात दलील की आई तो मैं जिक्र कर रहा हूं। सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला उनका वाक्य जब हम पढ़ते हैं तो फारस के रहने वाले है ना, ईरान अस्फहान उनके करिए का गांव का नाम था अस्फहान, और ये वहां के सरदार के बेटे, कोई नॉर्मल इंसान भी नहीं, सरदार के बेटे सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला, और बड़े मुहिब खानदान वाली बड़ी बड़ी मोहब्बत करते थे इनसे। इनकी ड्यूटी थी कि आग जो आग प्रस्त होते हैं ना वो आग को बुझने नहीं देते, हमेशा जलाए रखते हैं, हमेशा जलाए रखते, इनकी ड्यूटी थी बस वो आग को भड़काते रहना, वो आग को जलाए रखना। और ये मनसब बड़ा आला मनसब माना जाता था, ये मनसब छोटा मनसब नहीं, बड़ा आला मनसब। ये कहते हैं सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला, मैं तंग था इससे, हे मुझे आग भड़काओ बस यही करते रहो, मुझे अपने ये जो मेरा ये दीन था इस पर मेरे माँ बाप जो मुझे लागू किए हुए थे, मेरा अकीदा ही नहीं था, मेरा मन ही नहीं लगता था। इत्तेफाक से एक दिन मैं चलते चलते ऐसा खेतों की तरफ जा रहा था अपने, तो चर्च ईसाइयों का इबादत खाना वहाँ जो है मेरी निगाह पड़ी, तो उनका दीन मुझे बड़ा अच्छा लगा कि अरे ये लोग जो है बड़ा अच्छा कर रहे हैं, अच्छा उनमें मैं घुल मिल गया, शामिल हो गया, उनमें शामिल हो गया। फिर जब मेरे घर वालों को पता चला तो मुझे जंजीरों से बांध दिया ला करके कि ये वहाँ जा रहा है ना, वहाँ जा रहा है, बांध दिए। किसी भी तरीके से चंद दिनों में वहाँ से कैसा भी करके निकल गया, और शाम की तरफ जो है ईसाइयों का एक काफिला जा रहा था, वहाँ मैं शामिल हो गया। अब सलमान फारसी रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैं जाकर पहुँच गया शाम, शाम जहाँ ईसाइयों का बड़ा इबादत खाना था यानी उनका सेंटर था, वहाँ पहुँच गया मैं, और वहाँ से होते होते फिर मैं पहुँच गया मोसिल, मोसिल से दमिश्क, दमिश्क से नसीबैन, नसीबैन से उमूरिया। ये जो ट्रांसफ़र होते होते पहुँचे, कैसे पहुँचे मालूम, वो एक किसी ईसाई के जो बड़े आलिम रहते थे जिनको चर्च के पॉप कहते हैं, पादरी पॉप है ना जो रहते हैं, उनकी खिदमत में ये लगे रहते थे। अच्छा वो खिदमत में लगे हुए हैं, इत्तेफाक ऐसा कि जहाँ ये लगते थे बहुत जल्दी वहाँ का जो पॉप रहता था उसके जाने का वक्त आ जाता था कि वो अल्लाह ताला के पास अब जाने वाला, तो ये मरने के वक्त पूछते थे कि हुजूर अब मैं क्या करूँगा, मैं तो आप ही के भरोसे यहाँ आया हूँ, मेरा तो कोई है ही नहीं, मैं कहाँ जाऊँ। तो वो कहता था कि आप ऐसा करो, ये मेरा लेटर लो, या मेरी उस दौर में चलता था अंगूठी वगैरह, ये लो और फलां शहर में चले जाओ, वहाँ जो है मुझे पहचानने वाला एक बंदा रहता, वो भी चर्च में ऐसे ही है जैसे मैं, तो उनके पास पहुँच जाते थे। अच्छा इस बीच में कहीं कहीं उन्होंने जो है बड़ा अच्छा भी काम किया, अच्छा काम ये किया कि पर्दाफाश भी किया बहुत सारे जो है पॉप का, लोगों को बताया कि ये पॉप जो तुम्हारा है ना ये खाली पैसे लूटता है तुम लोगों से और इकट्ठा करके रखता है, चलो मैं दिखाऊं कौन से कमरे में रखता है, ऐसा भी काम इन्होंने किया। बहरहाल होते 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 लास्ट इन्हों अमूरिया में पहुँचे, अमूरिया, अमूरिया जब पहुँचे और वहाँ के भी पॉप का जाने का वक्त आ गया, तो कहा कि अब मैं क्या करूँगा, कहाँ जाऊँगा। तो पॉप ने कहा, क्योंकि वो असली ईसाई था, उसने कहा कि देखो बेटा कि जिस मजहब पर मैं हूँ इस वक्त मैं नहीं समझता हूँ कि दुनिया में शायद जो है अब कोई बचा हो जो इस तरह ईसाइयत को मानता हो, तुम ऐसा करो कि तुम जो है अरब चले जाओ, अरब चले जाओ, एक नबी की आमद का वक्त है, क्योंकि वो पुरानी किताबें जानता था भाई, पॉप था क्रिश्चियन का आलिम था वो तो जानेगा ही। तो उसने कहा कि तुम अरब चले जाओ, एक नबी की आमद है और उस नबी के पास जब तुम पहुंचोगे तो जान लो कि वो अपने पैदाइश वाली जगह से निकल करके एक ऐसी जगह पर हिजरत करेंगे जहां नखलिस्तान बहुत ज्यादा है, नखलिस्तान का मतलब खजूर के बागात, वो ऐसी जगह पर यानी निशानियां उसने बताई, क्योंकि उसने भी तो नहीं देखा था, जो किताबों के अंदर लिखा हुआ था जो उसको इल्म था वही बता रहा था वो, कि वो जो है अपने असल मकाम से हिजरत करके ऐसी जगह हिजरत करेंगे जहाँ नखलिस्तान है, दो हर्रों है ना पथरीली ज़मीनों के दरमियान वो जगह है। अच्छा वो नबी देखो हदिया कबूल करेंगे लेकिन सदका नहीं खाएंगे, वो नबी हदिया कबूल करेंगे, हदिया खाएंगे भी लेकिन सदका नहीं खाएंगे, और उनके कंधों के दरमियान मोहरे नबूवत होगी।
ये निशानी बता दिया। अब जो है उसका तो इंतकाल हो गया। सलमान फारसी कहते हैं कि अब मैं ये इंतज़ार करने लगा कोई काफिला वाफिला मिल जाए उस तरफ जाने, क्योंकि रास्ता भी इनको नहीं पता था ना, अकेले तो नहीं निकल सकते, तो कोई सबील कोई रास्ता निकल जाए कि मैं पहुंचूं उस तरफ अरब की सरजमीन की तरफ। तो बहरहाल अल्लाह अल्लाह करके इनको एक काफिला ऐसा मिल गया। बहुत सारे वाकयात भी बीच में ये हुए, ग़ुलाम भी बन गए थे ये, इनके पास माल भी आया था, सब लूट भी लिए थे, बड़ा लंबा वाकया है। तो बहरहाल ये पहुंचे एक जगह, और वहां पर किस हैसियत से पहुंचे, मदीना के अंदर पहुंचे तो, लेकिन जो मदीना के करीब यहूदी आबाद थे ना, यहूदी, वहां पर एक यहूदी के गुलाम की हैसियत, यहूदी के गुलाम, वो यहूदी के किसी एक रिश्तेदार के इनों गुलाम थे, वो हदीयतन इसको दे दिया, तो ये लेकर के मदीना चला आया। तो बहरहाल कैसा करके अल्लाह की किस्मत जो है यहाँ आकर के पहुँच गए, इनकी किस्मत अल्लाह ताला की तरफ से पहुँच गए मदीना। तो अच्छा, अब इनको मालूम हो गया। अब मैं ज़रा वाकया आगे करके बयान कर रहा हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तब तक मदीना आ गए थे, अभी हमारी स्टोरी में, हमारे वाकये में अभी आप सल्लम की हिजरत नहीं हुई है, लेकिन इस वाकये में आप सल्लम मदीना आ चुके थे जब सलमान फारसी मदीना पहुँचे थे, मगर यहूदियों के गुलाम थे। तो इन्होंने सुन रखा था कि एक कोई आए हैं यहाँ और जो कहते हैं कि नबी, तो असल में ये आजमाना चाहते थे, वो निशानियाँ देखना चाहते थे। अब मदीना तो उन्होंने चेक कर लिया कि हाँ भाई जगह के हिसाब से तो यही जगह दिख रही है, मदीना ही है, लेकिन जो पाप ने बताया था और निशानियाँ कि वो सदका तो कबूल करेंगे, वो जो है हदिया कबूल करेंगे, खा लेंगे, मगर सदका नहीं खाएंगे, और दोनों कंधों के दरमियान मेहरे नबूवत होगी, तो वो भी चेक कर लेना चाहिए ना। तो अच्छा, एक दिन ये जो है मेहनत वेहनत करके टाइम निकाल करके खजूर एक लेकर के ऐसा पहुँचे आप सल्लम की खिदमत में, आप सल्लम लोगों के साथ बैठे हुए थे, पहुँचे और उसके बाद कहा कि मैं बहुत दूर से आया हूँ और आपके लिए जो है ये सदका है, खाइए सदका है आपके लिए। तो आप सल्लम ने कहा ठीक है, दूसरे लोगों को दे दिया गुरबा में, मगर आप सल्लम ने उसमें से खाया नहीं। तब इनको हुआ कि हाँ इन सदका नहीं खा रहे हैं, देखो चलिए एक चीज़ तो सही है कि सदका नहीं खा रहे हैं। अच्छा, कुछ दिनों के बाद फिर लेकर के आए ऐसे खाने वाली चीज़ों और आकर के बोले कि ये हदिया है आपके लिए, ये जो है हदिया है आपके लिए। तो आप सल्लम जो है मुस्कराए, उसके बाद खा लिया। तब इनको दिल में हाँ हदिया देखो खा ली, तोहफा दिया तो खा लिए, सदका नहीं खाए मगर तोहफा जो है खा लिए। अब लास्ट बात बाकी थी क्या, मेहर नबूवत। जद्दोजहद, इतनी परेशानियाँ झेलते हुए मदीना पहुँचे और फिर उसके बाद कामयाब हुए, कितनी खुशी हासिल होगी। फिर उसके बाद कलमा पढ़ करके मुसलमान हुए। ये एक स्टोरी जो बहुत लंबी थी, मैंने मुख्तसरन अल्फाज में इसलिए जिक्र किया आप लोगों को कि देखिए पिछली किताबों के अंदर भी आप सल्लम हिजरत कहाँ करेंगे वो बताया गया था, पिछली किताबों के अंदर भी। तो इससे तो एक बात मालूम होती है हिजरत करने की जगह, दूसरा मदीना की फजीलत भी मालूम होती है कि पिछली किताबों में भी मदीना का तذکرہ मिलता है, उसकी निशानियाँ मिलती हैं। बहरहाल मुसलमान धीरे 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 एक एक करके, दो दो करके, छुप करके, किसी भी तरीके से मदीना पहुँचते रहे। चंद जो है नमूने मिसालें मैं पेश करूँ मुसलमानों की हिजरत की। एक सहाबी हैं और बहुत पहले जो है ये मुहाजिर है, मुहाजिर का मतलब हिजरत करने वाले, बहुत पहले मुहाजिर हैं, हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला उनका नाम है, हज़रत अबू सलमा रज़ी अल्लाह ताला। ये हिजरत करने के लिए जब निकले तो इनके हमराह, इनके साथ में ये थे और इनकी बीवी, इनका बच्चा। हिजरत करने के लिए जब निकले तो मक्का से बाहर जो है अबतह नामी एक जगह, वहाँ इनके ससुराल वाले पहुँच गए एक तरफ से, और एक तरफ से इनके खुद के घर वाले पहुँच गए। अच्छा, ससुराल वाले पहुँचे तो बोले कि ठीक है तुम जा रहे हो ना मदीना, तुम मदीना जा रहे हो, हमें पता है तुम कहाँ जा रहे हो, मदीना जा रहे हो, तुम भटको जंगल जंगल, सहरा सहरा, बयाबान बयाबान, इधर से उधर जाओ, हमें कोई लेना देना नहीं, मगर हमारी बच्ची को लेकर के नहीं इधर उधर भटकना, हमारी बच्ची को लेकर तुम इधर उधर घूम रहे हो। चुनाचे क्या किए, बच्ची को ले लिए लोग, ससुराल वाले अपनी बच्ची को नहीं देते, तुम परेशानी झेलना ना झेलो जाओ, मगर बच्ची को हम नहीं ले आने देते, बच्ची को छीन लिए। जब ये देखे इनके घर वाले, तो इनके घर वाले बोले कि ये बच्चा जो है हमारे खानदान का है, बच्चा वो लोग छीन लिए, बीवी ससुराल वाले, बच्चा खुद के घर वाले, नतीजा क्या हुआ, बेचारे अकेले। ऐसी सिचुएशन में तो आदमी टूट जाता है, मगर कुर्बान जाइए उन लोगों पर, वाकई में वो लोग वाकई में ऐसे थे कि
उनके ताल्लुक से ये कहना बहुत ही बेहतरीन था अल्लाह ताला क्या कि वो अल्लाह से राजी हुए, अल्लाह उनसे राजी हुए। वो थे ही ऐसे, वाकई में हमारे असलाफ ऐसे थे कि उनके कदमों पर चल करके ही हमें जन्नत हासिल हो सकती है, वाकई में ऐसे लोग थे। फिर भी ये अकेले हिजरत की और मदीना पहुंचे। लेकिन इनकी बीवी जो थी रोज़ाना अब्दा उस जगह पर जहाँ ये वाकया हुआ था रोज़ाना सुबह जाकर बैठ जाती, शाम तक बैठकर वहीं रोती रहती, साल भर ऐसे उनकी ड्यूटी जैसे सुबह आती वहाँ बैठ जाती, शाम तक रोती रहती, शाम को वापस चली जाती, ऐसा होता था। उनके खानदानी किसी आदमी ने देखा, साल भर के बाद उसको तरस आया, कहा जा करके खानदान वालों से कहा, ए भाई क्यों ऐसा कर रहे हो बच्ची पर जुल्म, उसकी हालत नहीं देख रहे हो क्या हो गई है, साल भर से अपने शौहर की जुदाई में बच्चे की जुदाई में जाकर के रोती है, वहाँ चीखती है, तुम लोगों को रहम नहीं आता। आखिर अबू सलमा रजी अल्लाह तआला के जो घर वाले थे उनको जाकर समझाया, बहरहाल दोनों लोग मान गए, एक बीवी दे दिए, बच्चा भी दे दिए और कहा जाओ तुम, ठीक है इजाज़त देते हैं तुम चली जाओ। अभी बेचारी सवारी पर बैठी अपने बच्चे को ली मदीना की तरफ रवाना हो, अब कोई 500 किलोमीटर का सफ़र अब आसानी से यूँ थोड़ी तय हो जाएगा, अकेली औरत छोटा सा बच्चा, लेकिन हिम्मत है अपने शौहर के पास पहुँचना है, मुझे भी यहाँ से निकलना है, शौहर के पास जाना है। निकली लेकिन तनाइम जब पहुँची, एक मकाम तनाइम है, वहाँ जब पहुँची तो वहाँ पर जो है एक साहब मिल गए, उस्मान बिन अबी तलहा। ये उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, लेकिन कहते हैं ना कि बहुत सारे अरब गैरतमंद होते हैं, है ना। उन्होंने कहा कि पहचान गए फलां की बेटी, फलां की बीवी, कहाँ इरादा, अकेले कहाँ जा रही हो? तो कहा कि शौहर के पास जा रही हूँ, शौहर के पास जा रही हूँ। कहा अच्छा, अकेले कैसे जाओगी इतनी दूर, चलो मैं छोड़ करके आता हूँ। ये कहती हैं उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कि इनसे ज़्यादा हया वाला शख्स मैंने किसी को नहीं देखा, ये मुझे लेकर के निकले रास्ते में, ये जब भी ज़रूरत पड़ती थी जो है ऊँट पकड़ करके चलते थे और बिठा देते थे, दूर चले जाते थे, मैं नीचे उतर जाती थी, खाना पानी जो भी खाना है ज़रूरत जो भी है, उसके बाद जो है ये बोलते थे बैठ जाओ, ऊँट को बिठा करके दूर चले जाते थे, उन्होंने बैठ जाते थे फिर आ करके चलते थे इतनी शराफत के साथ, जबकि मुसलमान उस वक्त नहीं थे, ये मुसलमान नहीं थे, लेकिन हमारे कौम की बच्ची है ना। ये सोच करके वहाँ जो है जब कुबा दिखाई देने लगा, कुबा क्योंकि अक्सर मुसलमान कुबा में जाकर ठहरे थे, बहुत सारे मुसलमान ज़रा आगे मदीना और कुबा मिले हुए, मदीना बहुत सारे कुबा में ठहरे हुए थे, तो बोले कि देखो तुम्हारा शौहर वहीं होगा कुबा में, अब तुम चली जाओ, है ना, अब तुम पहुँच गई हो कुबा, वो जगह है, अब तुम चली जाओ। छोड़ करके जो है इन्हों मक्का वापस चले आए और उनको वहाँ पर पहुँचा दिया। तो इस तरह देखिए हिजरत की। सुहेब रूमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का वाक़िया है कि जब ये हिजरत करने लगे, रूम के रहने वाले थे, मक्का आए थे, इस्लाम कबूल किए थे, मक्का में कारोबार किए, अल्लाह ने बड़ी बरकत दी, बहुत पैसा वैसा हो गया, दौलत हो गई। अच्छा अब जब छोड़ करके जाने लगे मक्का को और अपना माल भी लेकर जाने लगे, तब मक्का वाले पकड़ लिए, बोले हाँ मक्का में कमाए, पूरी दौलत यहाँ से हासिल किए, अब पूरा उठाकर मदीना ट्रांसफ़र कर रहे हैं, हम नहीं लेकर जाने देते, तुम जब आए थे तो गरीब थे, पैसे पैसे के मोहताज थे, तुम्हारे पास कुछ नहीं था, मक्का ने इतना सब कुछ तुमको दिया, अब सब समेट करके मदीना नहीं जाने देते तुमको, इनको कैद कर दिए, इन पर नज़र रखने के लिए बोल दिए कि ये देखो घर से बाहर कहीं जाए तो उस पर नज़र रखो। अब आगे पीछे मुशरिकीन के लोग घूमते थे, इनको कहाँ जा रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं, कहीं निकलने नहीं देते थे। ये बेचारे रात में बार बार पेशाब करने के बहाने से बाहर निकलते कि अब चांस मिल जाए निकलने का, अब चांस मिल जाए निकलने का, सिर्फ किताबों में लिखा हुआ है, बार बार हाजत का बहाना करके बाहर निकलते, देखते अब चांस, मगर देखते खड़े हुए हैं, फिर निकलते फिर खड़े हुए हैं, ये लोग जाने नहीं दे रहे मुझे। तो आखिरकार एक रात मौका मिल गया, 40 तीर तकरीबन अपने तरकश में रखे, हथियार वगैरह लिए निकले, रवाना हुए मक्का वाले पीछा किए, रास्ते में मिले तो बोले कि देखो तुम लोग मेरा पीछा कर रहे हो ना, जब तक ये 40 तीर मेरे खर्च नहीं हो जाते तब तक तो मेरे करीब कोई पहुंच नहीं सकता, और जब तीर मेरे खर्च हो जाएंगे तब मैं तलवार से मुकाबला करूंगा, मेरे जीते जी तो तुम लोग मुझे पकड़ नहीं सकते, तुम लोग चाहते क्या हो वो बताओ मुझे। तो मक्का वालों ने कहा कि तुम अपनी दौलत लेकर नहीं जा सकते। तो कहा अच्छा यही बात है दौलत की, यानी अगर मैं अपनी सारी दौलत तुम लोगों को दे दूं तो मुझे आसानी के साथ जाने दोगे? कहा हाँ, अपनी पूरी दौलत दे दी, कहा लो, और बता भी दिए कि वहाँ मेरे घर में फला जगह और भी है, वो और भी जा करके ले लो, है ना, मगर पीछे नहीं आना, मेरे अपना सब कुछ कुर्बान करके दीन के खातिर इस तरह जाना मामूली चीज़ है? यहाँ अगर जो है ताउन की बात आए, अपील की बात आए, तो आदमी सोचता है 10 चीज़ें उसको याद आती हैं कि अभी मुझे ये भी करना है, अभी ये भी खरीदना है, ये भी खरीदना है, अगर इसमें से कुछ दे दिया तो फिर कम पड़ जाएगा,
है ना, और वहाँ तो सब कुछ की बात थी, सब कुछ की बात थी, मामूली चीज़ नहीं है ना। ये सोचना, ऐसा सुनना बड़ा अच्छा लगता है, ऐसे बोलना बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन उन लोगों ने किया कैसे होगा वो तो सोच करके बताओ, उन लोगों ने किया कैसे, करके उन लोगों ने बताया। वाकई में दीन इस्लाम आज हम पढ़ते हैं, असल करके तो हमारे जो असलाफ थे सहाबे किराम की जमात, उन्होंने बताया कि दीन पर इस तरह अमल किया जाता है। इस्लाम इसको कहते हैं, मुसलमान इसको कहते हैं, मोमिन इसको कहते हैं, मुजाहिद इसको कहते हैं, उन्होंने करके बताया। हम लोग तो सोचते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, वो लोगों ने करके बताया अपने अमली तौर पर कि ये मुसलमान। तो इस तरीके से कहे उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु का वाकया है हिजरत का, कि इनके साथ तो तकरीबन 20 लोग हिजरत किए, बहुत सारे कमज़ोर लोग भी इनके साथ हिजरत किए, क्योंकि इनके साथ सेफ्टी रहेगी, इनके साथ जाएंगे तो बचे रहेंगे, तो कमज़ोर लोग भी साथ हो गए। तकरीबन 20 लोगों की जमात के साथ इन्होंने हिजरत किए, उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला। जब हिजरत करना चाहे तो घर में गए, बाकायदा हथियारों से लैस हुए, तलवार लटकाई, तीर वीर हर चीज़, कमान हाथ में लिया, बल्कि तीर सीरत की किताब में लिखा हुआ तीर निकाल करके कमान पर चढ़ा भी लिया ऐसा। फिर आए खाने काबा, खाने काबा का तवाफ़ किया, तवाफ़ करने के बाद मुशरिकीन पूरे बैठे हुए थे, उनकी तरफ देख करके बोले, ऐसा ज़ोर ज़ोर से बोले कि जो शख्स चाहता हो कि उसकी माँ उसको गुम पाए, उसकी औलाद यतीम हो जाए, उसकी बीवी बेवा हो जाए, तो आए मुझे रोक ले। जो शख्स चाहता हो कि ऐसा हो उसके साथ, तो फिर मुझे आकर के फला जगह पर मैं जा रहा हूँ, रोक ले मुझे। बहरहाल किसी की हिम्मत नहीं हुई, 20 लोगों के साथ जो है ये हिजरत कर गए मदीना की तरफ। अच्छा, इनके साथ एक साहब और थे, अयाश बिन अबी रबिया, इनका वाकया सुन लीजिए, बहुत कम सुने होंगे आप लोग ये वाकया, अयाश बिन अबी रबिया। ये भी जो है उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ हिजरत की। और अयाश बिन अबी रबिया कौन थे, ये अबू जहल के माँ जाए थे, यानी माँ जाए भाई, अबू जहल की माँ और इनकी माँ एक ही थी, बाप अलग अलग थे लेकिन माँ एक ही थी, है ना। होता भाई कि एक औलाद हुई एक शौहर से, शौहर का इंतकाल हो गया, फिर दूसरी शादी की औरत ने, तो उससे अलग औलाद हुई, तो माँ एक ही लेकिन बाप दो, माँ जाए थे। अयाश बिन अबी रबिया ये जब कुबा पहुँच गए तो अबू जहल ने क्या है अपने लोगों के साथ प्लान बनाया इनको पकड़ने का। चुनाचे अबू जहल अपने साथियों के साथ कुबा पहुँचा, कुबा पहुँच करके बोला कि माँ बहुत ज़्यादा बीमार है, और तुम्हारे ऐसा चले आने की वजह से माँ धूप में बैठ गई है। माँ का कहना यह है कि जब तक अयाश नहीं आ जाता मैं बालों में कंघी नहीं करूँगी, छाँव हासिल नहीं करूँगी, धूप में बैठी रहूँगी, मर जाऊँगी। अभी माँ से बड़ी मोहब्बत करते थे, अभी पिघलने लगे, ये पिघलने लगे, बोले माँ ऐसा कहीं माँ को कुछ हो ना जाए, मैं जा रहा हूँ, ठीक है मैं मक्का चलने के लिए तैयार हूँ। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने कहा कि अयाश इनकी चाल है तुमको यहाँ से ले जाने की, इनकी बात मत मानो, देखो मेरे पास जो दौलत है ना मैं आधा तुमको देने के लिए तैयार हूँ, आधा तुम इसी वक्त ले लो, ये पैसे रख लो, मगर तुम जाओ नहीं मक्का इनके साथ। लेकिन अब वो माँ से मोहब्बत, कहा नहीं नहीं। उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने यहाँ तक कहा कि तुम्हारे माँ का टेंशन मत लो, माँ है ना जब धूप ज़्यादा हो जाएगी तो खुद छाँव में बैठ जाएंगी, और जहाँ तक जुएँ जब सताने लगेंगी ना सर में तो कंघी भी करेंगी, वक्त के साथ साथ सब कुछ संभल जाएंगे, क्यों जा रहे हो अपने आप को हलाकत में डाल रहे हो। लेकिन नहीं माने इन्हों चले गए। अच्छा, जब जाने लगे तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला ने यहाँ तक किया, कहा कि ये देखो मेरा ऊँट है, ये ऊँट बहुत फास्ट है, बहुत तेज़ है, इस पर तुम बैठे रहना, इससे उतरना नहीं, और अगर कुछ भी देखना कि कुछ ये लोग कुछ अलग हरकत कर रहे हैं तो फौरन टर्न लेना, वहाँ पर ऊँट को घुमाना और सीधा पहुँच जाना मेरे पास, वापस चले आना, है ना, हमेशा चौकन्ना रहना। अच्छा, ये निकल गए। अब रास्ते में, बीच रास्ते में जो है अबू बकर, ये अबू जहल वगैरह ने कहा, अबू जहल ने कि भाई ये मेरा जो ऊँट है ये बहुत सुस्त चल रहा है, बहुत थक गया है, ये मुझे लेकर नहीं चल पा रहा, मैं तुम्हारे ऊँट पर बैठ जाऊँ। अभी भाई देना अयाश, बोले हाँ ठीक है बैठ जाओ। अब अपने ऊँट को बिठा दिए और बोले कि ठीक है बैठ जाओ। जैसे ऊँट को बिठाए चारों तरफ से लोग पकड़ लिए, भागने का मौका नहीं दिए, और इनको पकड़ कर लेकर रस्सियों से बांध करके मक्का पहुंचे। मक्का पहुंच करके लोगों को बुलाए, देखो लोगों हमने जैसे अपने बंदे के साथ किया है ना, तुम लोग सब अपने अपने बंदों के साथ ऐसे ही करो, अपने अपने खानदान के जो भी यहाँ से भागना चाहे उसको पकड़ कर ऐसे ही सजा दो। इनको बंद कर दिए। बहरहाल फिर उसके बाद बहुत दिनों तक बेचारे कैद में रहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत मदीना की हुई तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वलीद बिन वलीद बिन मुगीरा नाम के एक सहाबी थे उनको भेजा, और उन्होंने जाकर छुड़ा कर लेकर आए रात की तारीकी में, आइडिया लगा करके छुड़ा करके लेकर के आए, है ना। तो इस तरीके का वाकया मिलता है। बहरहाल
धीरे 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 सारे जो है मुसलमान मक्का से मदीना पहुंच गए। बस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हो, वही सिर्फ मक्का के अंदर रह गए, या वो मुसलमान रह गए जो किसी वजह से अपने ईमान को छुपाए हुए थे। दूसरे मुसलमानों को खुद नहीं पता था कि ये मुसलमान है, सिर्फ अपने आप तक वो अपने ईमान को छुपाए हुए थे। ऐसे लोग सिर्फ वहां पर रह गए, बाकी सारे के सारे लोग जो है मदीना पहुंच गए। मदीना में ठहरने का इंतजाम क्या था? मदीना के लोग तो वाकई में मिसाल कायम किए, वो लोग तो बाहें फैलाए खड़े थे इस्तकबाल के लिए, किसी भी मुहाजिर को कोई तकलीफ नहीं होने दी। हालांकि वो लोग बड़े मालदार नहीं थे, उनके रोजी रोटी का जरिया असल जो था ना वो था खेती, बिजनेस वो लोग ज्यादा नहीं करते थे। बिजनेस तो ताइफ के लोग और मक्का के लोग करते थे, यहां के लोग करते, वो लोग खेती बाड़ी करते थे, खजूरों के अंगूरों के बाग हुआ करते थे। लेकिन फिर भी मुहाजिरों की तादाद बहुत ज्यादा थी, एक एक अंसारी के घर पे एक एक जमात ठहरती थी, खाना बनाकर खिलाते थे, रहने का इंतजाम करते थे, ये सारी चीजें वो लोग किए। कुबा में कुछ लोग ठहरे, मदीना के अंदर कुछ लोग ठहरे। आप एक हदीस से अंदाजा लगा सकते हैं, इसी बुखारी की रिवायत है, साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ये अंसारी हैं और अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ये मुहाजिर हैं। साद बिन रबी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यहां तक कहा अब्दुर्रहमान अपने भाई से, दीनी भाई से, कि भाई मेरे पास जितनी जायदाद है ना, मैं सोचता हूं उसके दो हिस्से कर दूं, आधा आधा, आधा मैं आपको दे दूं और आधा खुद रख लूं, आधा आपको दे दूं। हम सगे भाई को देने के लिए लोग तैयार नहीं होते, या तो दीनी भाई की बात है ना, क्योंकि जो मक्का से गए थे लोग वो सब कुछ छोड़ छाड़ करके गए थे, कुछ नहीं था उनके पास, ना ओढ़ने के लिए, ना बिछाने के लिए, ना रहने के लिए, खाने के लिए, ना पीने के लिए, कुछ भी नहीं था। इतनी बड़ी बात कोई कर सकता है कि मैं अपनी आधी जायदाद एकदम जैसे सगे भाई की तरह मैं बांट करके आधी मैं तुमको दे देता हूं और आधा खुद मैं रख लेता हूं? लेकिन अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ियल्लाहु तआला उन्होंने भी ऐसा नहीं कहा कि हाँ ठीक है दे दो है ना, बल्कि कहा कि नहीं नहीं, अल्लाह ताला आपके अहलो अयाल में, आपके माल में बरकत दे, आप मुझे बस बाजार का रास्ता बता दीजिए। अल्लाह ताला ने उनकी नीयत पे बरकत भी दी, बाजार में गए, मेहनत मजदूरी की और मेहनत मजदूरी से पनीर और घी खरीदा। अच्छा, कुछ दिनों के बाद बहुत बड़े ताजिर हो गए पनीर और घी के, इतना बिजनेस उनका फैल गया, इतना फैल गया कि आप सीरत की किताबें पढ़िए, उनका वाकया पढ़िए, तो जब उनका इंतकाल हुआ है ना, उनका इंतकाल हुआ तो इतनी दौलत उनके पास थी कि उन्होंने उम्महातुल मोमिनीन के लिए बाग वक्फ किए कि इसका फल जो है सिर्फ उम्महातुल मोमिनीन के लिए जाएगा, इस बाग का फल सिर्फ जो यतीम बच्चे हैं जो शहीद हो गए शहदा उनके बच्चों को जाएगा। और ये सब तकसीम करने के बाद जो उनके वर्षा में तकसीम हुआ है ना, सोने के टुकड़े ऐसा काटे गए कुल्हाड़ियों से, काट काट कर तकसीम किए गए कि लोगों के हाथों में छाले पड़ गए, इतनी दौलत। जब मक्का से गए तो कुछ नहीं था, ये वही अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बड़े मशहूर साहबी। तो इस तरीके से मदीना वालों ने जो है इस्तकबाल किया। मैं बात को यहीं पर ख़त्म करता हूँ, बाकी चीज़ें इंशाल्लाह हम अगले किस्म के अंदर रखेंगे। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने वाला बनाए, सीरत के अंदर जो बातें आती हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हीं के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए।